Hello everyone, welcome to the channel of electro4u.in. Now, today onwards I am going to cover the topics of frequency distribution. In the previous video, we have discussed about the statistics and its related terms like statistics, types of variables, discrete, continuous, data, observations and many more definition and theoretical portion we have discussed in the topic 1.1. And in the series of learning statistics today, we will see frequency distribution in detail. So before moving to the topic, let's have an analysis of the subtopics we are going to discuss in this video. So in the frequency distribution 1.2, before watching this video, I would recommend you all to go and watch my previous video so that you can get the concept very clearly. Okay. Now, here we will discuss simple frequency distribution, after that grouped frequency distribution, then some important terms like class interval, class limits, class boundaries, class mark, width of the class, and finally the cumulative frequency. So this was the detailed analysis of the subtopics of frequency distribution. So without wasting the time, let's proceed to the topic. Now, what is frequency distribution? But before knowing that, we must know that what is frequency. Frequency distribution जानने से पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि frequency क्या होता है. और अगर आपने मेरी पहली videos को नहीं देखा है तो जाकर के देख लीजिए. Playlist में already videos are available there. Then please go once and check out, okay? So that making your concept more and more clear. So see here. Frequency, the number of occurrence of an observation or data of a variable is called the frequency of that data. According to this definition, we come to the conclusion that the number of occurrence, यहाँ जो note करने का point है वो है number of occurrence. It means कोई एक particular observation. Observation means कि चीज़, if we are having data of any particular thing, after analyzing it, then the number of occurrence, कितना बार एक चीज़ repeat हो रहा है, that is the frequency. चलिए अब इसे एक example से समझते हैं. For example, let x to be the marks obtained by 30 students. हम लोग ऐसे assume करते हैं कि x जो एक value है, एक random variable है. ठीक है, वेरिएबल क्या होता है, जो किसी भी एक वैल्यू को ले सकता है. इट कैन हैव मोर देन वन वैल्यू. ओके, देन एक्स विद द मार्क्स ऑब्टेन्ड बाय 30 स्टूडेंट्स, लेट एक्स एज्यूम्स द वैल्यू. एक्स में वैल्यू कुछ भी हो सकता है, जैसे 30 हो गया हमारा, फिर 35, देन 31, 32, 34, 31, देन अगेन 30, 34, 42, 30, 57, 68, 42, 71, 31, 34, 42 and 80 and so on. ओके, ये हमें एक टेबल दिया हुआ है. अगर हम इसे एक टेबल एज्यूम करते हैं और हमसे अगर पूछा जाए, क्वेश्चन किया जाए, व्हाट इज द फ्रिक्वेंसी ऑफ दिस गिवन ऑब्जर्वेशन. ये एक ऑब्जर्वेशन है जो हम किसी एक पर्टिकुलर को डेटा को एनालाइज करके ये ऑब्जर्वेशन बनाए हैं. ठीक है, अब फ्रीक्वेंसी बताना है हमें कि फ्रीक्वेंसी 30 का फ्रीक्वेंसी क्या है. फॉर एग्जांपल हमसे पूछा गया कि इसमें 30 का फ्रीक्वेंसी क्या है, तो फ्रीक्वेंसी का डेफिनेशन से हम लोग क्या पढ़े थे, हम लोगों ने देखा था डेफिनेशन में क्या दिया था कि द नंबर ऑफ अकरेंस, इट मीन्स हाउ मेनी टाइम्स द रिपीटेशन इज बीइंग अकर्ड. कितना बार रिपीटेशन हो रहा है किसी पर्टिकुलर वैल्यू का. जैसे इसमें 30 का रिपीटेशन कितना बार हो रहा है, 1, 2 और कहीं, हाँ यहाँ 3. इट मीन्स 3 बार 30 यहाँ रिपीट हो रहा है. देन वी विल सी दैट द फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस गिवन ऑब्जर्वेशन इज 3. आई मीन फ्रीक्वेंसी ऑफ गिवन ऑब्जर्वेशन ऑफ 30 इज 3. उसी तरह से अगर हमसे पूछा जाए कि 42 का फ्रीक्वेंसी कितना है, 42 का बताइए तो कितना होगा 42 का फ्रीक्वेंसी. देन सिंपली वी विल कैलकुलेट दैट हाउ मेनी टाइम्स इट इज़ रिपीटेड. कितना बार 42 रिपीट हुआ है, एग्जैक्टली 1 एंड है 2 और कहीं है नहीं, इट मीन्स 2. गॉट इट. तो यही था फ्रीक्वेंसी के बारे में. होप सो ये क्लियर हो गया होगा.
नाउ लेट्स मूव टू सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। अब ये सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है? द सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अ वेरिएबल इज द स्टैटिकल टेबल वेयर द ऑब्जर्वेशंस आर अरेंज्ड इन द ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ ईच ऑब्जर्वेशन। इसका मतलब क्या है? यहाँ पे बोल रहा है कि द सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अ वेरिएबल, किसी भी एक वेरिएबल का जो सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो उसका स्टैटिकल टेबल से हमें मिलता है, वेयर द ऑब्जर्वेशंस, जो ऑब्जर्वेशंस होते हैं आर अरेंज इन अ ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड। दिस इज, ये नोट करने का चीज़ है, यहाँ पे क्या होता है इस सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में जो हमारा डेटा दिया रहता है वो एक पर्टिकुलर ऑर्डर में अरेंज रहता है। मैग्नीट्यूड जो रहता है फ्रीक्वेंसी का वो पर्टिकुलर ऑर्डर में अरेंज रहता है। फॉर एग्जांपल, जैसे यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन दिया हुआ है किसी भी फ्रीक्वेंसी का, जैसे 3, 4, 3, 4, 3, 4, 5, 2, 5, इस तरह से हमें एक ऑब्जर्वेशन दिया है, ठीक है। अब हम इसका फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन अगर कैलकुलेट करते हैं कोई एक पर्टिकुलर वेरिएबल x एज्यूम करके, देन द फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ x विल बी, x दिया हुआ यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, इस तरह से एंड सो ऑन, ठीक है, एंड सो ऑन वी विल प्रोसीड लाइक दैट। तो इसमें हम कैसे लिखेंगे, ये जो पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन हमें दिया हुआ है, ये जो पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन दिया है हमने, इसको क्या किया, इसको ऑर्डर वाइज अरेंज कर दिया मैग्नीट्यूड वाइज। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे पहले 3 कर दिए फिर 2 कर दिए, नहीं, ये एक ऑर्डर में अरेंज्ड है, अरेंज्ड वे में है। सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ही वही होता है कि जो हम टेबल जनरेट करें उसका जो ऑब्जर्वेशन होना चाहिए वो अरेंज्ड होना चाहिए इन ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड, जैसा कि हम लोग ने डेफिनेशन में देखा था, ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड में अरेंज्ड होना चाहिए। अगर इसके मैग्नीट्यूड को फॉलो करें तो देखिए 1 कितनी बार रिपीट हुआ है, 1, 2 दो बार है, तो हमने यहाँ जस्ट x डिनोट कर रहा है कौन सा नंबर चूज़ कर रहे हैं, और fi जो है वो हमारा फ्रीक्वेंसी, fi स्टैंड्स फॉर फ्रीक्वेंसी, एंड दिस fi डिनोट्स दैट हाउ मेनी नंबर टाइम्स दिस ऑब्जर्वेशन हैज़ बीन अकर्ड। ओके, नाउ 1 इज रिपीटेड फॉर 2 टाइम्स, देन 1 के नीचे 2 लिखा है, फिर 2 को अगर देखें तो 2, 1 है एंड 1 है, इट मीन्स 2 टाइम्स, तो 2 के नीचे 2 लिखें, फिर 3 को देखें तो 3, 1, 2, 3, 4, 5, इट मीन्स 3 कितने टाइम्स रिपीट हुआ है, तो 5 टाइम्स रिपीट हुआ है, 3, 5 टाइम्स, सिंपली 4, 4 टाइम्स, 5, 3 टाइम्स, 6, 2 टाइम्स, ठीक है। इस तरह से हम लोग देखेंगे, बट ये ऑर्डर देखिए, ये ऑर्डर इम्पॉर्टेंट मायने रखता है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है। सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का ये टेबल था, और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी क्या होगा, जस्ट हम लोगों ने इसका सम कर दिया, डैट इज़ 2 + 2 + 5 + 4 + 3 + 2, डैट इज इक्वल्स टू 18। ओके, डैट इज़ द वैल्यू ऑफ टोटल फ्रीक्वेंसी। सो दिस वॉज ऑल अबाउट सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन।